फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है ट्रायोज ऑफ क्रूप। ट्रायोज ऑफ क्रूप ये होम्योपैथी का ट्रिक है जो कि क्रूप में बहुत अच्छा वर्क करता है। तो फ्रेंड, वीडियो के अंत तक जरूर देखें ताकि इस मेडिसिन की आपकी जानकारी आपको मिल सके, कैसे लेना है और कहाँ लेना है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो में आप नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जो भी इस तरह की वीडियो हम अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए माय डियर फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं ट्रायोज ऑफ क्रूप। तो माय डियर फ्रेंड, मैं आपको बता दूं, ट्रायोज मतलब होता है ट्रिक। ट्रिक मीन्स 3 दवा। तो ट्रायोज का मतलब होता है 3 दवाइयाँ। तो ट्रायोज ऑफ क्रूप इसका मतलब होता है कि क्रूप जो खांसी है उसकी 3 ऐसी दवाइयाँ जो कि बहुत उपयोगी है और बहुत अच्छा वर्क करती है। तो पहले आपको फ्रेंड्स ये बता दें क्रूप क्या होता है। कफ मीन्स खांसी होती है, क्रूप भी खांसी होती है, लेकिन क्रूप क्या होता है कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक यानी ये गले के ऊपर जो लंग्स है उसके ऊपर जो है गले की पार्ट का जो इन्फेक्शन होता है और इन्फेक्शन की वजह से जो खांसी आती है ये उसकी दवा है। अब इसमें लक्षण क्या होगा, ये ज़्यादातर बच्चों में होता है। इसमें लक्षण क्या होगा कि खांसी बहुत तगड़ी आती है, सांस लेने में दिक्कत होती है। होता क्या, ये ज़्यादातर वायरल इन्फेक्शन में होता है क्रूप फ्रेंड। तो इन्फेक्शन में क्या होता है, जो वोकल कार्ड का एरिया होता है वहाँ स्वेलिंग हो जाती है, इन्फ्लेमेशन होता है। इन्फ्लेमेशन की वजह से स्वेलिंग हो जाती है जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है, ऑब्स्ट्रक्शन होता है, ब्रीदिंग में ऑब्स्ट्रक्शन होता है, सांस लेने में बड़ी दिक्कत होती है। और उस समय जो खांसी आती है वो बार्किंग टाइप की होती है, जैसे कि बहुत तेज़, जैसे कुत्ते भौंकते इस तरह की जो है ठाए ठाए की बहुत तेज़ की ढाई ढाई की आवाज़ आएगी। तो इसको क्रूप बोलते हैं। ये फ्रेंड क्रूप है, यानी कि लंग्स के ऊपर अपर पार्ट ऑफ रेस्पिरेटरी ट्रैक, नहीं लंग्स के ऊपर। लंग्स में इसमें मतलब चेस्ट में ना कोई दर्द होगा, ना भारी होगा, ना कंजेशन होगा, जो कुछ होगा वो सीने के ऊपर होगा, तो उसको बोलते हैं क्रूप। ये बच्चों में ज़्यादा होता है। तो इसी की 3 दवाइयाँ जो कि बहुत उपयोगी हैं उसको आप नोट कर लें और बहुत अच्छा वर्क करती है। उसको कैसे लेना है फ्रेंड्स, तो मैंने आपको क्रूप बता दिया। अब इसमें जो मेडिसिन है, पहली मेडिसिन क्या है फ्रेंड्स, एकोनाइट। एकोनाइट 200 आपको सिर्फ सुबह देना है, सुबह 1 खुराक एकोनाइट 200। उसके बाद दोपहर में हिपरसल्फ 200, दोपहर में 1 खुराक। शाम को क्या देना है, स्पंजिया 200 शाम को देना है। तो ये क्रम है फ्रेंड्स, सुबह एकोनाइट, दोपहर को हिपरसल्फ, शाम को स्पंजिया 200। ये ऐसे हर दिन करना है, 1 हफ्ते 10 दिन करेंगे और ये बीमारी शांत हो जाएगी। इस बीमारी के दौरान कोई भी ठंडी और खट्टी चीज़ नहीं लेनी है, इसका बचाव करना है। ये बीमारी 10 से 12 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये रहा क्रूप में क्या करना है। ये ट्रायोज बहुत अच्छी ट्रायोज है, तरीका है जो कि मैंने आपको बता दिया। तो माय डियर फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना है। नेक्स्ट वीडियो किसी और टॉपिक बात करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।